ये है चिंटू, एक छोटा प्यारा बच्चा जो जंगल के पास खेलना पसंद करता है। अचानक एक चमकता हुआ पेड़ बोला, हेलो चिंटू, क्या तुम नेचर से प्यार करते हो? पेड़ ने कहा, जो पेड़ और पेड़ पौधों की रक्षा करता है, नेचर भी उसकी रक्षा करती है। चिंटू ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर पेड़ लगाने और जंगल बचाने का फैसला किया और जादुई पेड़ ने उसे आशीर्वाद दिया, तुम अच्छे बच्चे हो और तुम्हारा फ्यूचर ब्राइट है।